हेलो दोस्तों तो आप सब कैसे हो। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सिनारेस टैबलेट। सिनारेस टैबलेट यह किस काम के लिए होती है, क्या इसका वर्क है, क्या इसका डोज है, इसके अंदर क्या कॉम्बिनेशन होता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सिनारेस टैबलेट के बारे में पूरा डिटेल से जानेंगे। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सिनारेस टैबलेट बेस्ट मेडिसिन है। जी हाँ मित्रों, यह सबसे बेस्ट मेडिसिन है। इसके अंदर कंपोजिशन की बात करें तो इसके अंदर 3 ड्रग मिले रहते हैं। जी हाँ मित्रों, 3 सॉल्ट मिले रहते हैं जिसका नाम है पैरासीटामोल, फेनिलरामाइन और क्लोरफेनिलरामाइन। मित्रों पैरासीटामोल जिसे हम आमतौर पर बुखार के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो पैरासीटामोल का उपयोग फीवर के लिए होता है। और फेनिलरामाइन, जी हाँ मित्रों यह रनिंग नोज, नाक बहना और हल्की सर्दी के लिए इसका उपयोग किया जाता है। तो लास्ट आता है हमारा क्लोरफेनिलरामाइन। जी हाँ मित्रों, यह एंटी एलर्जिक होता है। कितनी भी एलर्जी हो, सर्दी, खांसी, नाक का जाम होना, इन सब चीजों में इस टैबलेट का उपयोग बहुत ज्यादा डॉक्टर द्वारा किया जाता है। तो दोस्तों एक निवेदन और है कि आपको जितनी भी मेडिसिन हमारे द्वारा बताई जाती है, आप उनका इस्तेमाल डॉक्टर की सलाह से ही लें।